थैंक यू। मम्मी मम्मी, क्या हुआ बेटा? वो देखो। हाँ? कोई दिवाली का पटाखा तो नहीं था? नहीं, दिवाली का पटाखा इतना ऊंचा नहीं उड़ सकता। ये कोई और बात है। क्लाइमेट कुछ अच्छा नहीं लग रहा। आच्छू, पता नहीं ऊपर से ये डस्ट जैसा क्या गिर रहा है। ये है मेरा शक्तिशाली नीम पावर ड्रिंक। ये नीम ड्रिंक पीने से तुम्हारा सबका जुकाम ठीक हो जाएगा और छींकना भी बंद हो जाएगा। अच्छी आच्छू, अच्छी अच्छी। इस नीम जूस से तुम सब हमेशा बीमारियों से दूर रहोगे। इसको पीने के बाद तुम्हें एक छींक भी नहीं आएगी। अच्छे। आपको भी छींक आ गई? आप भी पी लीजिए। आच्छू। जरूर, क्यों नहीं। अच्छी मुझे नहीं पीना ये कड़वा जूस। अच्छी आच्छू, आच्छू। अच्छू अच्छी। ये सब क्या हो रहा है? अच्छू। अरे वाह, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। शिवा, तुम मदद करने आए हो या मुसीबत बढ़ाने? आच्छू। सब नीचे छुप जाओ, नाना जी को छींक आने वाला है। तुम लोग जमीन पर क्या कर रहे हो? और ये ग्लास जमीन पर क्या कर रहा है? अच्छा, ये सब क्या हो रहा है? सारा वेदा सिटी छींक रहा है। कुछ तो गड़बड़ है। अच्छू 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 अच्छू। आखिर ये है क्या चीज? अच्छू अच्छू अच्छू। ये जरूर कोई एलियन वायरस है। देखो, ये जो कुछ भी है हर जगह फैला है। अच्छू अच्छी अच्छू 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 अच्छू। चोर चोर, लड्डू सिंह के होते हुए वेदा सिटी में क्राइम का होना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, नामुमकिन। मेरा बैग वापस दिलाने के लिए शुक्रिया लड्डू सिंह जी। यही तो मेरा काम है, चुन चुन के क्रिमिनल्स को पकड़ना और धोना। धप्पा धप धप्पा धप है ना पेड़ा राम? यस सर, पर मैं क्रिमिनल नहीं हूँ। पकड़ो उसे। नाक से निकली एक छींक से हाथ में आया चोर भाग गया। पेड़ राम, पकड़ो उसे। मैं इस चोर को कैसे काबू में करूँ?
ये हमें उन जर्म से बचाएगा। और इससे तुम्हारी छींक भी रुक जाएगी। ये है मेरा फ्यूचरिस्टिक सुपर पावर माइक्रोस्कोप और ये हमें बताएगा कि ये जर्म्स आखिर हैं क्या। ये तो सच में एलियन जर्म्स ही हैं। हमें किसी ऊंची जगह से देखना होगा। आखिर ये एस्ट्रॉइड आ कहाँ रहा है? चलो मेरे साथ। शिवा बचाओ! हाँ? थैंक शिवा। और ये एस्ट्रॉइड तो सीधा वेदा सिटी की तरफ ही आ रहा है। हमें सबको अलर्ट करना होगा। हेलो लड्डू सिंह जी, एक एस्ट्रॉइड सीधा वेदा सिटी की तरफ आ रहा है। सब लोगों को घर के अंदर ही रहने के लिए खबर कर दीजिए और सब लोगों को फेस मास्क लगाने के लिए बोल दीजिए ताकि वो अपनी छींकें रोक सकें। एस्ट्रॉइड आ रहा है मेरी वेदांत सिटी की ओर। मैं उस एस्ट्रॉइड को छोड़ूंगा नहीं। उस पहले सबको खबर करता हूँ। वेदा सिटी के लोगों, सावधान हो जाओ। एक एस्ट्रॉइड हमारी सिटी की तरफ आ रहा है। सब अपने अपने घर में ही रहो और छींक रोकने के लिए फेस मास्क पहन लो। जल्दी जल्दी। हेलो स्पेस सेंटर, मैं वेदा सिटी से शिवा बोल रहा हूँ। एक एस्ट्रॉइड हमारे शहर की तरफ बढ़ रहा है। एस्टेरॉइड को डिस्ट्रॉय करने एक एंटीडोट मिसाइल लॉन्च कर रहे हैं। जब तक ये मिसाइल हिट नहीं करेगा तब तक हमें रुकना होगा। शुक्र है एस्ट्रॉइड के डिस्ट्रॉय होते ही मैं अपने गाने की प्रैक्टिस शुरू कर दूंगा, वरना इस मास्क के अंदर से तो बात करना भी मुश्किल हो गया है। इनिशिएट लॉन्च पैड। गुड टू गो सर। मिसाइल भी रेडी। रेडी सर। कॉम चेक। रेडी सर। एसेट टू मिसाइल लिंक। सिक्योर सर। चेक मिसाइल फ्लेयर। गुड टू गो। लॉन्च प्रोसेस इनिशिएटेड। लॉन्चिंग इन T-10 सेकेंड। 9, 8, 7। ये क्या हो गया? हमने नेटवर्क कैसे लूज कर दिया?
हमारे सैटेलाइट का कनेक्शन टूट गया है। साइंटिस्ट, वहाँ क्या हो रहा है? मिसाइल लॉन्च क्यों नहीं हो रहा? एस्टेरॉयड ने स्पेस रिसर्च सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय कर दिया है। सभी कम्युनिकेशन सिस्टम्स डाउन है। कम्युनिकेशन सिस्टम्स डाउन होने की वजह से मिसाइल लॉन्च नहीं हो पाया। अब हमें ही कुछ करना होगा। मैं उस सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय करने जा रहा हूँ। शिवा, हम भी तुम्हारे साथ हैं। शिवा, हम भी तुम्हारे साथ हैं। शिवा। हाँ लड्डू सिंह जी, क्या आप स्पेस सेंटर से एंटीडोट की मिसाइल लेकर मेरे घर तक पहुँच पाएंगे? ओके शिवा, ओके। शिवा, मिसाइल्स मिल गए। मुझे स्पेसशिप को कंट्रोल करने के लिए तुम्हारी मदद चाहिए। हम सब तुम्हारे साथ स्पेस में चलेंगे शिवा। दोस्तों, तैयार हो जाओ, हम एक खतरनाक मिशन पर जा रहे हैं। शिवा, तुम साथ हो तो हमें किसी भी चीज का डर नहीं। थोड़ा सा डर तो है। एस्ट्रॉइड, हम तुम्हारा खेल खत्म करने आ रहे हैं। चलो दोस्तों। बच्चे अकेले स्पेस में जाएंगे। रेवा, फ्यूल शुरू करो। यूडी, स्पीड लिवर ऊपर खींचो। आदि, सेफ्टी कंट्रोल शुरू कर दो। और शिवा, इंजन शुरू। प्रोपेलर्स काम कर रहे हैं और अब हम लॉन्च कर रहे हैं। 3, 2, 1। हाँ? शुक्र है हमें कुछ नहीं हुआ। मिल गया एस्ट्रॉइड। हाँ? टारगेट लॉक कर दो। टारगेट लॉक हो गया है। रेवा, मिसाइल को रेडी करो। शिवा, मिसाइल रेडी है। हम मिसाइल लॉन्च कर रहे हैं।
मिसाइल जैम, मिसाइल जैम। एस्ट्रॉइड अर्थ की एटमॉस्फेयर में आ चुका है। अगर अब कुछ नहीं किया गया तो हम सबको कोई नहीं बचा पाएगा। मैं इस पत्थर से उस एस्ट्रॉइड के टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। अब मुझे खुद ही उस मिसाइल को एस्ट्रॉइड तक ले जाना होगा और कोई रास्ता नहीं बचा है। रेवा, तुम कंट्रोल संभालो। संभाल के शिवा। बस मैं तुम्हारे थोड़े पास पहुंच जाऊं, फिर तुम्हें हमेशा के लिए दूर भेज दूंगा। शिवा, तुम्हारे लेफ्ट से एक बड़ी सी चट्टान आ रही है। भागो यहाँ से। वहां से हट जाओ शिवा। हाँ, शिवा। जल्दी करो। बच गए। मैंने सबको बचा लिया। शिवा, क्या तुम हमें सुन सकते हो? शिवा, तुम कहाँ हो? शिवा, शिवा। क्या तुम मुझे ढूंढ रहे थे? शिवा, हुर्रे! शिवा, तुमने एस्ट्रॉइड को कैसे एक्सप्लोड किया? ओहो, मैं बताता हूँ। सुनो, मैंने एक बड़ी सी गुलेल बनाई है, उस पर एक बड़ा सा पत्थर रखा और लगा दिया निशाने पर। लगता है आपने अपने आप पर निशाना लगा दिया। हाथों में बिजली, पैरों में हवा, शक्ति का पुतला है शिवा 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 शिवा।